अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शहबाज पिजन क्लब। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त ठीक ठाक होंगे और माशाल्लाह से आपके कबूतर भी ठीक होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है ये है साइमोस्ट्रेस मल्टीविटामिन। ये आप देख सकते हैं जी, ये है जी 20 ग्राम का ये पैक है, शाशा है मेरे हाथ में। ये साइमस कंपनी के मल्टीविटामिन है। ये इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, क्यों परिंदों को दिया जाता है और किस मिकदार में दिया जाता है और क्या प्राइस है इसकी। ये है जी साइमोस्ट्रेस साइमस कंपनी का मल्टीविटामिन्स। दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन ये मल्टीविटामिन है। इसके इस्तेमाल से आपके परिंदों में बहुत सारे फ़ायदे होंगे। आपके परिंदे जो बीमार हैं वो तंदुरुस्त हो जाएंगे, और जिन दोस्तों के कबूतर बीमारी से निकले हैं, कमज़ोर हैं, उनके अंदर ताकत नहीं है, ये मल्टीविटामिन देने से उन दोस्तों के कबूतर बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं जी, अभी मैं इनको ये मल्टीविटामिन वाला पानी अपने परिंदों को दूंगा और आपके सामने इसका तरीक़ाकार भी बताऊंगा कि कितनी मिकदार में ये आपने पानी में डालना है और कैसे देना है। दोस्तों, ये आप देख सकते हैं जी, इसमें कौन कौन से विटामिन पाए जाते हैं। इसमें विटामिन ई है, विटामिन डी, विटामिन ई, विटामिन के, विटामिन B1, B2, B6, B12, मतलब बेशुमार इसमें विटामिन पाए जाते हैं। ये दोस्तों ऑल इन वन पैकेज है। ये सस्ता और मियारी मल्टीविटामिन है। दोस्तों, मैंने बहुत सारे विटामिन यूज़ किए हैं, लेकिन जो इसका रिज़ल्ट है दोस्तों, वो बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट मुझे मिला है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप दोस्तों को भी बताऊं इस मल्टीविटामिन के बारे में। जो दोस्त इस्तेमाल करवा रहे होंगे वो ज़रूर अपने को नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे रिज़ल्ट इस विटामिन के मिले हैं। तो दोस्तों, ये भी आप ले आएँ। ये ज़्यादा महंगा नहीं है। ये आपको ये किसी अच्छी दाने वाली जो शॉप होती हैं परिंदों के, वहाँ से आपको मिल जाएगा। अगर आपको वहाँ से नहीं मिलता तो आप किसी ये वेटरनरी स्टोर जहाँ से आपको ये जानवरों की दवाइयाँ मिलती हैं, वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये है जी, ये पानी है मेरा 2 लीटर पानी लगता है, और इस छोटी सी बाल्टी में ये 2 लीटर पानी है, और इस पे मैं तकरीबन 3 से 4 चुटकी जो 3 से 4 चुटकी हाथ की इस पानी के अंदर डालूँगा। 2 लीटर पानी है जी, और 3 से 4 चुटकी मैंने ये मल्टीविटामिन का पाउडर डालना है। ये आप देख सकते हैं, येलो कलर है। ये पाउडर मैंने डाल दिया है। अब इसका कलर जो पानी का हल्का हल्का येलो होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, आपने ये पाउडर डाल के तकरीबन 1 से 2 मिनट आपने पानी को ऐसे ही छोड़ देना है। छोड़ना इसलिए है कि पाउडर जो है वो पानी में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये मैंने पहले इसको हिलाया अच्छी तरह, इसको 1-2 मिनट के लिए मैं छोड़ दूंगा, फिर उसके बाद फिर मैं दोबारा मिक्स करूंगा। इससे ये है कि पाउडर जो है वो अच्छी तरह पानी में मिक्स हो जाएगा। दोस्तों, ये देखें जी, कबूतर मेरे पानी पीने के लिए आ रहे हैं, और इनको मैं पानी भी दूंगा ये वाला। और देख सकते हैं माशाल्लाह, मेरा कोई भी कबूतर आपको कमज़ोर नज़र नहीं आ रहा होगा। माशाल्लाह, मेरे परिंदे बहुत ही सेहतमंद और अच्छी ब्रीड कर रहे हैं। और दोस्तों, इसके मैं आपको साथ साथ फ़ायदे बताता चलूँ। जो दोस्त कहते हैं जी हमारे कबूतर ब्रीड नहीं कर रहे, हमारे परिंदे ब्रीड नहीं कर रहे, अंडे नहीं दे रहे, अंडे देते हैं तो कच्चे होते हैं। अगर अंडे दे भी दें, ठीक अंडे होते हैं देखने में, कच्चे भी नहीं होते, लेकिन उसमें से बच्चे नहीं निकल रहे, मतलब अनफर्टाइल हो रहे हैं। तो दोस्तों, उनके लिए भी ये बहुत ही बेहतरीन ये मल्टीविटामिन है। आपके कबूतर अंडे भी देंगे, मस्ती भी करेंगे, ब्रीडिंग भी बहुत आउट क्लास करेंगे, और अंडों में से बच्चे भी निकलेंगे, और बच्चों की पलाई भी बहुत ही बेहतरीन होगी। तो ये देखें जी, कबूतर मेरे पानी पीना शुरू, माशाल्लाह जी। ये देखें जी, मेरे कबूतर पानी पीने आ रहे हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह। आप भी दोस्तों ये पैक ले आए, इतना महंगा पैक नहीं है, 20 ग्राम का ये पैक है। और आपने लीटर, मतलब मेरा तो 2 लीटर पानी लगता है, जिसमें 2 चुटकी डालता हूँ। अगर किसी दोस्त का 4 लीटर पानी लगता है तो उसमें वो तकरीबन आधा ग्राम डाल दे। आधा ग्राम ये आप
पानी में डाल दें। अगर किसी दोस्त का इससे भी ज़्यादा पानी लगता है तो इसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो क्वांटिटी होती है दोस्तों, वो आप 8 लीटर पानी में 1 ग्राम डालते हैं। और अगर कोई दोस्त इसको रेगुलर भी यूज़ करवाना चाहता है, मैं तो रेगुलर दोस्तों यूज़ करवा रहा हूँ, इसलिए मैं कम मिकदार में डालता हूँ ताकि परिंदों को अच्छा फ़ायदा मिले। अगर आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा करेंगे तो आपके परिंदों को फ़ायदा मिलने के बजाय नुकसान मिलेगा। ये देखें जी, 113 रुपये का है, ये इसकी आप देख सकते हैं ऊपर प्राइस लिखी हुई है। आपको ये वेटरनरी स्टोर से 110 का, कई जगह पे आपको 105 का, कई जगह पे आपको 113 का मिल जाएगा, लेकिन मुझे जो है ये 110 का मिला है। तो 5-6 रुपये ऊपर नीचे प्राइस होती रहती है हर शहर में। तो दोस्तों ये आप ज़रूर ले आएँ, ज़रूर अपने परिंदों को इस्तेमाल कराएँ और कबूतरों में बेहतरीन ब्रीडिंग हासिल करें।